अब जा रहे हैं यासिर कूदने। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे आप सब आए हो? आप सब ठीक होंगे। यहाँ पे गुड मॉर्निंग हो चुकी है, हम लोग का नाश्ता हो गया है। और आप लोग क्या कर रहे हो? इस बार इधर देखो, गुड मॉर्निंग बोलो। गुड मॉर्निंग गाइस बोलो। तो कैसे हो आप सब? ठीक है टाटा। आप सब कैसे हो? आप सब कैसे हो? बोल लेती है। इस बार अपने बाबू को लेके आओ। अभी अब सबका आगाज हो चुका है सुबह का। हमारे आ चुकी है बहनी खाला। बहनी इधर देखो। बहनी इधर देखो। कैफरीन को नाश्ते में चाहिए दाल चावल, इसलिए कैफरीन बना रही है दाल चावल। और हमने सुबह सुबह लगा लिया है सुरमा आँखों में। मेरी आँखों में खुजाल हो रही थी, इस वजह से सुरमा लगा लिया। माशाल्लाह कितनी प्यारी आँखें लग रही है मेरी। अच्छी लग रही है। 10 बज गई हैं, मैंने ये सब भी डाल दी। कैफरीन क्या बना रही हो? क्या बना रही हो बताओ तो क्या खाओगे तुम? चाय नहीं पियोगी? नहीं। कैफरीन उजड़ी पुजड़ी खड़ी है पूरी। ये रही काशिफा और अलिस्बा। और आज मौसम एकदम साफ है, धूप निकली हुई है माशाल्लाह, धूप तेज निकली हुई है। रोज ऐसे घटा से छाई रहती थी, आज मौसम साफ है एकदम, जब से बारिश। अजलान, देखो अजलान तैयार हो गया। बत्ती जल रही है, बत्ती। तुलिया रानी देखोगे? तुलिया रानी देखोगे? तुलिया रानी अजलान। वो मम्मा के लिए आया है। तुम दूध पियो, दूध पियो। ये हेलो गाइस, तो आज हमारे यहाँ आए हैं फेमस यूट्यूबर यासिर खान। और हमारी भतीजी भी है, लेकिन वो चुप रही है। गाइस इनके चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। वो चेहरे पे वो लगा लो, बाकी ठीक है। यासिर कुछ बोलोगे हमारे सब्सक्राइबर के लिए? कुछ बोल दिया, बस इनकी वीडियो बहुत अच्छी बन रही है, बस इनके व्यू नहीं आ रहे हैं तो इनके व्यू बढ़ाइए, लाइक कर दीजिए। थैंक यू, अल्लाह अच्छा रखे, खुश रखे। और ये यासिर खान कूदने जा रहे हैं, अगर नहीं कूदी तो बेइज्जती हो जाएगी। कूद जा। वीडियो बन रही है यासिर, इस पर से अच्छा इस पे से कूद जाना। अब कूद के रहेगा, इज्जत का सवाल है। कूदो कूदो कूदो, अल्लाह का नाम लेके कूदिए। इस पे से कूदो। अब जा रहे हैं यासिर कूदने, देखते हैं कूदते हैं कि नहीं। ये कूदा लोंडा, देखे फिर से जा रहा है कूदने। भाभी भी बना रही है। कूदो। इधर नहीं गीला, इधर कूदो, कोई बात नहीं, ज्यादा ऊंचा नहीं है। कूदो, ऊपर जा, काट देंगे। कूदो। बाहर खेत में बकरियां भी इंतजार कर रही है यासिर के कूदने की। बकरियां शाम के 5 बज रहे हैं और अभी मम्मा गई है, बड़ी मम्मा यहाँ। तो मम्मा ने कहा है कि झाड़ू लगा दो, तो सफाई तो हमको ही करनी पड़ेगी। हम जा रहे हैं सफाई करने, तो मिलते हैं सफाई करने के बाद। एक गाइस, यहाँ पे हमारी बहन रो रही है। क्या हुआ? उसको रुला रहा है। क्या हो गया है? क्या हो गया कैप्टन? कैप्टन क्या हुआ बता? कौन से आवा है? बताओ क्या कह रही थी? कैप्टन क्या कहा? भाभी क्या कह रही थी?
बाल अच्छा लग रहा है। बाल किसने बांधा है? क्यों? देखे भाभी, तुमने क्या बोल दिया है कैफरीन अपी से? क्या खा रही हो लिज़बा? क्या खा रही हो? हलवा? ही गाइस, तो यहाँ पर हमारी मम्मा बनाने जा रही हैं चिकन, जो कि मम्मा ने जिस्सू भाई से मंगाया था। जिस्सू भाई चिकन लेकर आए और अभी यहाँ पर तेल गरम हो रहा है और इसके अंदर मम्मा ने चिकन डाल दिए। कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। डालेंगे अलग से। हम नहीं दिखाई क्योंकि हम बनाई थे ना तो कहीं पर हम मिला ले दी। हाँ तो हम अच्छा शादी ज़्यादा चोरी हो गई। आज हमारे यहाँ किसान भाई चिकन बना रहे हैं और देखते हैं चिकन कैसा। अगर चिकन सही नहीं बना तो तुमको कुकू बनना पड़ेगा। मुर्गा बनना पड़ेगा, पनिशमेंट मिलेगी। बस हो गया। यहाँ पर मोमो बना रही है चिकन। देखिए यहाँ पर चिकन बन रहा है। चिकन ठीक है, ऐसा लाल लाल है। और इनको देखो, ये तेल वेल लगा कर आए हैं एकदम चिमकान भी बनकर। शकल तो अच्छी है। ओके बाय। तो अभी यहाँ पर हम अपना व्लॉग एंड कर रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मम्मा ने अभी खा ली है दवाई, तो मम्मा सोने जा रही है। मम्मा गुड नाइट तो बोल दो। गुड नाइट। कैफरीन अपी वो तो पहले ही सो गई। तो यहाँ पर हम अपना व्लॉग को एंड करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।